अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है दोस्तों। सब ठीक हैं। तो आज मैं आपके लिए फिर से एक न्यू रियल अर्निंग ऐप लेके आ गया हूं, जिसका लिंक पर मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो जैसे ही आप दिए गए लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखो तो सबसे पहले आपने यूज़र नेम लिखना है, फिर फ़ोन नंबर लिखना है, फिर पासवर्ड लगाना है और उसके बाद आपने साइन अप पे क्लिक कर देना। लेकिन इससे पहले चंद ज़रूरी बातें जो अपनी हर वीडियो के अंदर मैं करता हूँ और ज़रूरी समझता हूँ कि हमारा इन कंपनीज और इन लिंक्स के साथ कोई जो है वो रब्ता नहीं होता। ठीक है, आपने जो भी करना है वो अपनी मर्ज़ी से और अपने रिस्क के ऊपर करना है। हमारा मकसद जस्ट इसका रिव्यू करना है और आप लोगों तक जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड करना है। ठीक है, तो कुछ लोग जो इससे पहले दिन के ऊपर बाय कर लेते हैं, वो फ़ायदे में जाते हैं और कुछ लोग जो है वो वीडियो को लेट देखते हैं, 8 दिन बाद 10 दिन बाद, फिर वो कहते हैं कि हमारा लॉस हो गया है। तो आपने इस चीज़ को माइंड में रखना है कि आपको अगर जैसे ही जो ये वेबसाइट है वो दी जाती है, तो आपने अगर इंटरेस्ट है, आप उसके ऊपर काम करने में इंटरेस्ट रखते हैं, तो आपने पहले दिन, दूसरे दिन या तीसरे दिन से उसके ऊपर जो है वो काम करना स्टार्ट कर देना है। ठीक है, अगर आप लेट करेंगे तो फिर आपको लॉस हो सकता है। ठीक है, तो आप कोशिश करें कि अगर आप इंटरेस्टेड हैं, अपनी मर्ज़ी से काम करना चाहते हैं, तो आपने पहले दिन, दूसरे दिन या तीसरे दिन से इसके ऊपर काम करना स्टार्ट कर देना। ठीक है, तो ये चीज़ें पुट करने के बाद आपने क्या करना है, साइन अप पे क्लिक करना है। जैसे ही आप साइन अप पे क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखें तो आपको सबसे पहले बोनस के तौर पर 22 रुपये मिल गए हैं। ठीक है, उसके बाद आप देखें तो पहला ऑप्शन जो है वो यहाँ पे रेफ़र का है, आपने कॉपी करना है और दोस्तों के साथ शेयर करना है। और अगर कोई बंदा इससे कॉपी को इसके जो ज्वाइन करता है और पैकेज बाय करता है, तो उसका आपको रेफ़र कमीशन में मिलता रहेगा। ठीक है, लेकिन उससे पहले हम बाकी चीज़ें जो हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला इसका जो काम है वो यहाँ पे डिपॉजिट है, या आपने बाय प्लान के ऊपर क्लिक करना है या डिपॉजिट के ऊपर क्लिक करना है। इन दोनों में से कोई भी आप कर सकते हैं। ठीक है, जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद नया डैशबोर्ड आएगा और आपको कंपनी के पैकेज प्लान शो हो जाएगा। ठीक है, ये इनका 290 वाला पहला पैकेज है। अगर आप ये बाय करते हैं तो आपको डेली बेस पे 25 रुपये मिलते रहेंगे और टोटल आप इससे 2200 और 50 कमा सकते हैं। ठीक है, तो कंपनी कह रही है कि हमारा दिन जो ये कंपनी है 90 दिन तक चलेगी, लेकिन इसका कोई इल्म नहीं होता ये 90 दिन चले या 9 दिन चले या कितने दिन चले। ठीक है, इसका कोई इल्म नहीं होता, किसी को भी नहीं होता। उसके बाद दूसरा पैकेज है जिसकी कीमत 690 रुपये है और डेली आप इसे यहाँ से 52 रुपये जो है कमा सकते हैं। और तीसरा पैकेज 1590 का है और डेली आप 117 रुपये कमा सकते हैं। चौथा पैकेज जो है वो 2690 का है और डेली 225 कमा सकते हैं। तो आप जो भी बाय करना चाहते हैं, आपने क्या करना है, पहले सेलेक्ट वन के ऊपर क्लिक करना है। सेलेक्ट वन के ऊपर क्लिक करेंगे, जैज़ कैश इजी पैसा आ जाएगा। आपने कोई भी सिलेक्ट करना है, उसके बाद बाय के ऊपर क्लिक करना है। जैसे बाय के ऊपर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, आपकी कीमत यहाँ पे शो हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे कंपनी का अकाउंट नंबर दिया होगा और नाम दिया होगा। आपने क्या करना है, इस नंबर को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद या आपने इसको याद कर लेना है और अपना इजी पे जायज़ कैश ओपन करना है और इस नंबर के ऊपर जितने वाला पैकेज आप अपनी मर्ज़ी से बाय करना चाहते हैं उतने पैसे सेंड करने हैं। सेंड करने के बाद आपने इसका स्क्रीनशॉट लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद वो आपका सेव हो जाएगा गैलरी के अंदर। आपने क्या करना है, वापस इसी ऐप के ऊपर आना है और यहाँ पे चूज़ फाइल लिखा हुआ है, यहाँ पे आपने क्लिक करना है और आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। और आपका जो स्क्रीनशॉट है वो होगा, तो आपने वो स्क्रीनशॉट वहाँ से पिक करना है और यहाँ पे लगा देना। लगाने के बाद आपने पे नाउ के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपने अपने वापस डैशबोर्ड के ऊपर आना है। पे आने के बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे लिखा हुआ है जी हिस्ट्री। ठीक है, आपने हिस्ट्री के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपकी हिस्ट्री ओपन हो जाएगी। आपने कितने वाला पैकेज बाय किया था, कब किया था, पूरी डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगी। ठीक है, अगर आपका पैकेज अप्रूव हो गया होगा तो यहाँ पे अप्रूव लिखा हुआ आ जाएगा। ठीक है, अगर ना हुआ तो आपने 1-2 मिनट मज़ीद वेट करना है। वेट करने के बाद आपने वापस आना है डैशबोर्ड के ऊपर। यहाँ पे आने के बाद आपने क्या करना है, इसको इस तरह रिफ़्रेश करना है। रिफ़्रेश करने के बाद आपने थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे देखें तो आपका टोटल डिपॉजिट लिखा होगा, जितने पैकेज आपने कंपनी को, जितने पैसे आपने कंपनी को सेंड किए होंगे वो यहाँ पे टोटल शो हो जाएंगे। जैसे ही यहाँ पे शो हो जाएगा, इसका मतलब है आपका पैकेज जो है वो एक्टिव हो गया है। ठीक है, जैसे ही आपका पैकेज एक्टिव होगा, उस दिन की जो प्रॉफिट है वो उसी टाइम आपको मिल जाएगी। ठीक है, जो मिल जाएगी वो आपको यहाँ पे जो है वो शो हो जाएगी। 1 मिनट में आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आप देखें तो आपका ये बैलेंस है, यहाँ पे आपका बैलेंस शो हो जाएगा। जैसे यहाँ पे शो हो जाएगा, पहले काम आपने डिपॉजिट किया, पैकेज बाय किया, उसके बाद आपकी प्रॉफिट आ गई। उसके बाद तीसरा काम जो है वो आपका है, आपके पैसे जो यहाँ पे शो होंगे वो आपने निकालने हैं। तो उसका तरीकाकार ये है कि आपने यहाँ पे सबसे पहले देखें तो विड्रॉ का ऑप्शन खड़ा है, आपने यहाँ पे क्लिक करना है। तो उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपने यहाँ पे सबसे पहले इजी पैसा लिखा हो, यहाँ पे क्लिक करना है। तो आपका जैज़ कैश और दूसरे बैंक भी शो हो जाएंगे। आपका इजी पैसा, जैज़ कैश जो भी है, आपने यहाँ से इसको एक को चूज़ कर लेना है। चूज़ करने के बाद आपने क्या करना है, यहाँ पे जितने पैसे आप निकालना चाहते हैं यहाँ पे उतने पैसे आपने लिख देने हैं। मिसाल के तौर पर मैं लिख रहा हूँ, यहाँ पे कुछ भी लिख देता हूँ, अपनी मर्ज़ी से कुछ भी लिखने के बाद आपने विड्रॉ के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप विड्रॉ नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे, आगे 2 ऑप्शन और आ जाएंगे। आपने क्या करना है, अपना इजी पैसा जायज़ कैश का नंबर लिखना है। ठीक है, और आपने इजी पैसा जायज़ कैश का नाम लिखना है और विड्रॉ नाउ के ऊपर दोबारा से क्लिक करना है। तो आपने वापस डैशबोर्ड के ऊपर आ जाना। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, वापस डैशबोर्ड के ऊपर आने के बाद
यहाँ पे देखें तो आपने यहाँ पे देखना है आपका बैलेंस यहाँ से कट जाएगा। आपने क्या करना है, थोड़ी देर वेट करना है। वेट करने के बाद आप देखें यहाँ पे हिस्ट्री है, यहाँ पे आए। यहाँ पे आने के बाद आपने दोबारा से अपनी हिस्ट्री देख लेनी, जितना पैसे आपने विड्रॉ हिस्ट्री लिखा हुआ है। आपने यहाँ पे आने के बाद देखना है आपके पैकेज जो है वो पैसे जो है वो यहाँ पे अप्रूव हो गए होंगे, तो आपके इसी पे जायज़ कैश अंदर चले जाएंगे। अगर ना जाए तो आपने मज़ीद 1-2 मिनट वेट करना है। जैसे ही आप थोड़ी देर वेट करेंगे, वेट करने के बाद यहाँ पे टोटल विड्रॉ लिखा हुआ है, यहाँ पे आपके पैसे शो हो जाएंगे और आपके इजी पे जैश कैश के अंदर जो है वो चले जाएंगे। ठीक है, उसके बाद आप देखें ये भी आपको समझा दिया, ये भी समझा दिया, ये भी समझा दिया। उसके बाद यहाँ पे रेफ़र लिखा हुआ है, ये रेफ़र और कॉपी एक ही चीज़ है। ठीक है, आप कॉपी कर लें या रेफ़र कर लें। ठीक है, तो ये एक ही चीज़ है, आपने कॉपी करके दोस्तों के साथ शेयर करनी है। अगर कोई बंदा यहाँ से पैकेज बाय करता है तो उसका भी डेली बेस पे आपको जो पैकेज प्रॉफिट है वो मिलता रहेगा। ठीक है, उसके बाद हिस्ट्री आपको समझा दिया। ये ऐप है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो प्ले स्टोर ओपन होगा, आप इसकी ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये एडमिन का नंबर है। ठीक है, जिस बंदे ने इस कंपनी को बनाया है ये उसका नंबर है, आप उनसे डायरेक्ट चैट भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। ये मज़ीद सेटिंग है, ये भी आप देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे अर्निंग हिस्ट्री है, ये भी जो मैंने आपको बताया ये वाली, ये सेम ही चीज़ है, इसको भी आप देख सकते हैं। अगर आप लॉग आउट होना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। और अगर आप इनका ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, व्हाट्सएप का ग्रुप होता है इनका, यहाँ पे ज्वाइन करें तो डायरेक्ट व्हाट्सएप ओपन हो जाती है और इनका ग्रुप जो है वो शो हो जाता है। और उस ग्रुप के अंदर डेली बेस पे जो भी डिटेल होती है वो शेयर होती रहती है। ठीक है, तो अगर आप इस तरह की वीडियोज़ के अंदर इंटरेस्टेड हैं तो मेरे चैनल को फॉलो करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक जल्द अज जल्द पहुँच सके और आप उससे फ़ायदा उठा सकें।